यह वीडियो केवल मनोरंजन के उद्देश्य से बनाई गई है। कृपया इसे दोहराने की कोशिश ना करें। तो यार पिछले कुछ वीडियोस के अंदर हम लोगों ने इस स्पीकर के साथ बहुत सारा जुल्म ढाया था। इसको हमने पानी के अंदर डाल के बजाया था और नजर ने बहुत सारा इसके साथ किया था, लेकिन अभी भी वर्किंग है, चल रहा है। तो बस आज के इस वीडियो के अंदर हम जो इसके साथ करने वाले हैं ना, उसके बाद इसकी साथ पुष्टि भी याद रखेगी हमने साथ इसके साथ क्या कर रहे हैं। मारो हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। तो क्या करेंगे कि ये जो स्पीकर है इसको हम जमीन में गाड़ के फिर बजाएंगे, क्या है बजता है कि नहीं। तो सबसे बहुत अमेजिंग वीडियो होने वाली है। तब अगर फटाफट वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्या होगा तो हम जल्दी से सामने गड्ढा खोदेंगे और फिर गाड़ के देखेंगे क्या बचता है बचता है। लेकिन क्या अगर खराब नहीं हुआ तो दिवाली भी आ रही है, फिर आप सोच सकते हैं क्या होगा। ठीक है, फिलहाल अभी हम इसको अभी अपने जो करना है कर लेते हैं। यहाँ पे गड्ढा खोदते हैं। आपको क्या करना, फटाफट लाइक कर देना, नहीं किया तो मुझे इंट्रो प्ले करके चालू करते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पर खोदना चालू करता हूँ और फिर इसको डायरेक्ट दबा देंगे। तो यहाँ पर हमने होल का काम बिल्कुल कंप्लीट कर लिया है और ये रहा अपना स्पीकर। इसको डायरेक्ट अपने जमीन में डाल के इसको चेक करेंगे। उससे पहले क्या करते हैं, इसको बाहर रख के चला के देख लेते हैं, आपको उसकी आवाज का अंदाजा हो जाए कितना बजा जाए। ठीक है, कि आपको लगे फिर खराब खराब बजा रहे तो कैसा कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने इस स्पीकर को चालू कर दिया है। ठीक है, तो ये स्पीकर काम कर रहा है। इसको वाइब्रेशन बाहर होते हुए भी बहुत जोरदार, सच में मेरे यहाँ पे वाइब्रेशन फील हो रहा है मेरे को यहाँ दूर से भी। तो अब देखते हैं इसके जमीन के अंदर बजने का क्या फील होता है, मतलब। ठीक है, अब मैं इसको डायरेक्ट जमीन में डाल रहा हूँ और इसके लास्ट में शक्ल देख लो ये कैसी थी। इसके बाद ये वापस ऐसा दिन नहीं दिखने वाला। ठीक है, इसको डालना चालू करो। हमारे दर्शक सारे मिलके हमको पागल बना रहे। तो बस कंप्लीट है, इसको दबा दिया है। अब फोन किधर है, अब इसकी टेस्ट कर लेते हैं, आवाज आती है नहीं। ठीक है, आवाज आती हो रही है अंदर से। गैस बिल्कुल खत्म हो चुका है, फटी फटी से आवाज आ रही है। तो यानी कि आवाज तो आ रही है जमीन में गाड़ने के बाद भी। ऐसा करते इसको, अब ऐसा करते रेत के अंदर डाल के इसको चेक करते, क्योंकि ये गीली मिट्टी है तो हो सकता है इसलिए इसकी आवाज नहीं आ रही हो। तो ऐसा करते अब इसको वहां से निकालते बाहर और इसको देखते क्या हालत भी क्या हुई है, उसको पता चल जाएगी। उसको इसको रेत में डाल के फिर बजा के देख लेते हैं। तो यार फिर इस तरह से इसका जो सीन है दिख रहा होगा आपको, बिल्कुल परफेक्ट है, कुछ हुआ नहीं है इसको। पीछे से भी देख लो, हल्का फुल्का खाली मिट्टी इसके अंदर घुसी है, बाकी परफेक्ट है। अब इसके अंदर रेत के अंदर बजाएंगे ना, तब देखना इसका क्या सीन होता है। तो अब यहाँ पे आप सब सिस्टम देख सकते हैं। ये रहा अपना एम्पलीफायर, जो कि हमने पिछले बार शॉर्ट में दिखाई नहीं था मैंने। ये एम्पलीफायर अपना जो कि अपन ने पहले बनाया हुआ है, बहुत पुराना, ये 3 साल से चल रहा है। और ये रहा स्पीकर, जिसकी हालत आप देख सकते हो क्या हो रही है। अब यहाँ पे बहुत सारी रेत पड़ी हुई है ऑलरेडी, ये देख सकते हो। इस रेत के तो अपन डायरेक्ट इसको दबा के उसको चेक कर लेंगे क्या चलता है नहीं चलता है। रेत के अंदर वो ज्यादा मजा आएगा क्योंकि सूखी हुई है, तो क्या जो पार्टिकल्स होते हैं वो अच्छे से साउंड को ट्रेवल कर पाएगा, मतलब साउंड को ट्रांसफर कर पाएंगे। इतना इनफ होगा। अब क्या करते हैं, इसको डायरेक्ट में डाल के, ओ शिट, अरे इसका वायर टूट गया। I don't know what to do. मेरी किस्मत ही खराब है। यार वायर मैंने इसको वापस कनेक्ट कर लिया है। अब इसको देखते हैं जमीन में गाड़ के क्या हो रहा है। ठीक है, ये रही रेत, इसके अंदर डाल दिया मैंने इसको। अब इसको ऊपर सूखे डाल देते हैं। तो अब आता है मोमेंट ऑफ ट्रुथ। ठीक है, अब आवाज बहुत कम आ रही है यार। पिछली बार जब मैंने वो मिट्टी में कहता तो आवाज तेज आ रही थी, इसमें बहुत कम आ रही है। हालांकि वाइब्रेशन हल्का फुल्का है। आवाज मैंने फुल कर ली।
बहुत माइनर की आवाज है। वाइब्रेशन में भी ये देखो, ये बहुत ही माइक्रो लेवल का वाइब्रेशन है, मतलब हल्का वाइब्रेशन बहुत कम है। ये तो अलग ही हो रही है यार, जैसे सोचा था उसको उसी को उल्टा हो रहा है। क्योंकि अपन सोचा था कि गीली मिट्टी है तो उनका आवाज कम आ रहा होगा, तो पानी में होता है इसमें, लेकिन यहाँ पर सूखी है तो भी आवाज बहुत कम आ रही है, बिल्कुल कभी नहीं। तो न तो इसमें ट्रेबल सुनाई दे रहा है, न तो इसमें बेस सुनाई दे रहा है, सिर्फ हल्के पुल की आवाज सुनाई दे रही है, हल्का पुल का बहुत ही कम वाइब्रेशन, क्योंकि इसके ऊपर क्या है पूरा ही इस स्पीकर को इन रेत में कवर कर दिया, जिससे क्या इसके स्पाइडर जो हो रही है वो मूव नहीं हो पा रही और इससे अपने को वॉइस नहीं सुनाई दे रही, वो दिक्कत आ रही है। ये इसकी वजह साइंस यही थी, क्योंकि अगर स्पाइडर मूव जैसे कि आगे पीछे मूव करता है ना, तो ही वो एयर पार्टिकल्स को पुश करता है आगे, तो ही अपने को आवाज सुनाई देती है। अब यहाँ पे वो सब हो ही नहीं रहा है, तो फिर ये अपने को सुनाई नहीं दे रहा है, ठीक है। तो ये इसके पीछे की साइंस, और ये था देख लो प्रूफ हो गया कि जमीन में गाड़ के अगर किसी स्पीकर को अगर बजाते हैं विदाउट केस, तो कुछ ऐसा सीन होता है कि स्पीकर बिल्कुल बज नहीं पाता, आवाज बहुत ही कम आती। हालांकि गीली मिट्टी के अंदर भले थोड़ी बहुत आवाज आई थी, लेकिन वाइब्रेशन था, आवाज बहुत कम थी, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा, मजा आया होगा वीडियो के अंदर, ठीक है। मजा आया हो तो वीडियो के लिए लाइक कर देना, ठोक देना, और चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे वीडियो के लिए। मिलते हैं इस वीडियो में किसी नए टॉपिक से, तब तक जय हिंद। अब देखते हैं इसको जमीन से निकालने के बाद क्या बचा है इसके अंदर, क्या हाल हुआ है इसका, देखते हैं चलो। ओ तेरी, इसके अंदर सच में बिल्कुल इसके अंदर भी भर गया था पूरा, इसलिए ये नहीं बच पा रहा था, बिल्कुल ही गंदा हो चुका है। स्पीकर की हालत देखो अब।